हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मैं सुनीता थपलियाल स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज मैं ब्लॉग नहीं बना रही हूँ। आज मैं आपको एक आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बताना चाहती हूँ जो बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इस आयुर्वेदिक औषधि का नाम है सीतोपलादी चूर्ण और ये उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जिनको बुखार लगते हैं, गले में दर्द रहता है, खांसी होती है, जुकाम होता है और भूख नहीं लगती है। उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद दवाई है ये। और इसको कैसे बनाते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताती हूँ। और ये दवाई जो है ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। गाइस, ये देखिए, ये है आयुर्वेदिक औषधि और यहाँ पे ये डाबर कंपनी का नाम लिखा है। यहाँ पे ये दवाई का नाम लिखा है सीतोपलादी चूर्ण और ये बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। आप लोग इसको एक बार यूज़ करके देखना, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे इसके। हमने इसको यूज़ करके देखा है, हमारे गले में दर्द हो रहा था तो हमने इसको यूज़ किया है तो हमको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले हैं इसके। अगर आपके भी गले में दर्द हो या खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, भूख नहीं लगती हो तो आप इसको एक बार यूज़ करके देखना, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे इसके। अभी मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे बनाते हैं, कैसे यूज़ किया जाता है इसको। ये मैंने आधी चम्मच चूरन ले लिया है, ये देखिए, और 1 चम्मच ले लिया मैंने शहद। डाल दिया मैंने 1 चम्मच इसमें शहद और अभी हम इन दोनों को अच्छे से चम्मच से मिक्स करेंगे। जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक चम्मच को घुमाते रहिए। और गैस, एक बात का हमेशा ध्यान रखना, इस चूरन को कभी भी सूखा मत खाना। शहद के साथ, या तो घर में शहद नहीं है तो आप हल्का सा गुनगुना पानी के साथ इसको खा सकते हैं। शहद के साथ खाओगे तो ज़्यादा फ़ायदा होता है इससे। और इस दवाई को आप रात को खाओगे तो ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। और इस दवाई को खाने के बाद 2-4 घंटे तक पानी नहीं पीना है। ये देखिए, ये हमारी दवाई बनके तैयार हो गई है। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं सुनीता थपलियाल जल्दी मिलती हूँ आपको एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।